मेल शॉविज्म, मेल ईगो, फाइट करते हो? Do you fight? A lot. With my brother, with my husband, with my father, everybody. We talk about beauty. Beauty is not just external. जब हम pageants की बात करते हैं तो beauty सिर्फ external नहीं होनी चाहिए. It should be your intellect also. Then there are certain, you know, areas जहाँ पे हम बोलते हैं कि women की line एक अलग है, male की line एक अलग है. I don't agree with it. We are humans and we should be treated equal. और education में मैं ये नहीं कह रही कि include science, maths. There should be one subject which should be included. That is gender equality. Right. Do you believe in love at first sight? No. I believe knowing the people better, getting connected to them mentally, emotionally. मैं खुद ये बात मानती हूँ कि एक woman से ज़्यादा एक male आपका अच्छा friend हो सकता है. मैम, मेरा सबसे बड़ा जो मोटिवेशन है इस तरफ इंक्लाइन होने का, दैट इज माय डैड, मिस्टर प्रमोद गौतम. हाउ यू कोप अप? ठीक है. और आगे अपॉर्चुनिटीज देखूंगी, कोई बात नहीं, होता रहता है. अबला जीवन हाय, तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी. You all might be wondering, what the hell am I talking about living in this 21st century? Exactly. I had the same thoughts before I came across an article. And that article says, India ranks 121 out of 131 countries for women working force. Only 9% of Indian women are the founders and co-founders of various startups. Zyada dur hum kya jaye? Just talk about the recent elections of Lok Sabha. Out of 542, there are only 78 women members, which accounts for just 14.7%. Aur wahin agar hum Rajya Sabha ki baat karte hain, to 224 mein se there are just 24 women members. Exactly. What is this? So today's podcast is all about the women empowerment. And today we have with us an educator, an actress, and a person who is a firm believer of spirituality, Ms. Shavi Gautam. So let's get started. Hello, ma'am. Hello, ma'am. How are you? I'm good, ma'am. And welcome to the show. Thank you so much. Very thrilled, very excited, because the topic chosen by you only is one of the key interests for me as well. So I hope we will have a very enlightening session today. I just wish. Thank you. So let's start. So ma'am, just to begin with, right? I must say that you are beauty with brains, isn't it? Mala, aap education field mein bhi hain. Then you are into spirituality also. Then you are the winner of Mrs. Royal India Beauty 2019, isn't it? So many things around. But still, you know, you wanted ki women empowerment mein baat karte hain aaj. So ye topic kyun liya aapne? Ma'am, main chahti thi, being a married woman, matlab jab meri yahan pe shaadi hui hai, to main chahti hu ki un ladkiyon tak ye message pahunche ya un women tak ye message pahunche jo apne sapnon ko daba ke baithi hai, you know? सबके पास एक टैलेंट होता है, बट उनको सिर्फ एक एक्सपोजर की जरूरत होती है, एक स्पार्क की जरूरत होती है. तो आई रियली वांट कि उन वुमन तक मेरा मैसेज पहुंचे कि आप भी अपने सपने पूरे कर सकते हो और आप सबकी फैमिली को भी सपोर्ट करना चाहिए उनके सपनों को उड़ान भरने के लिए. एग्जैक्टली. सो दैट वॉज योर पॉइंट. एग्जैक्टली. ओके. सो इफ आई टॉक अबाउट योर चाइल्डहुड, यू नो, लाइक इट्स वेरी क्लोज टू एवरीबॉडी. आप किसी से भी बोलो बचपन की बातें, वो कूद कूद के सामने आता है टू टॉक अबाउट इट, राइट? How were you as a kid? बहुत naughty. मैं extremely शरारती थी. मतलब मेरे parents को तो actually दूसरे parents से complaint आती थी कि आपकी बेटी ने किसी और के नाखून लगा दिया, मार दिया उसको. You know, I used to hit them. I was very naughty. Okay. Super naughty child. Right, right, right. So like even in the school also, lunch time. नहीं नहीं, school में मैं थोड़ी sincere हो गई थी, but ऐसे मैं बहुत ज़्यादा naughty थी. And my parents, like I was, you know, I used to trouble my पेरेंट्स. जिद्दी है तो एक चीज पकड़ ली तो बस वो चाहिए ही चाहिए. एंड देन माय मॉम यूज्ड टू लाइक, अब कुछ नहीं मिलेगा तेरे को, अब यू हैव टू बी लाइक दिस. वेरी स्ट्रिक्ट, दे वर वेरी स्ट्रिक्ट विद मी. ओके ओके.
सो लाइक द क्वालिटीज विच हैव जस्ट टोल्ड मी, आपको लगता है कि सम ऑफ द क्वालिटीज योर सन हैज ऑल्सो इनहेरिटेड फ्रॉम यू? यस, जिद्दी. अच्छा, वो भी मेरी तरह ही है, एकदम उसको जो चाहिए तो वो अभी ही चाहिए, वो कल भी डिले नहीं हो सकता है. अच्छा अच्छा, सो ये क्वालिटी बिल्कुल आपको लगता है कि ये तो मेरी तरह ही कुछ कर रहा है. एग्जैक्टली राइट. ओके, सो व्हेन वी टॉक अबाउट द सपोर्ट सिस्टम, फाइन, मतलब आप जब आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हो, योर फर्स्ट बेबी स्टेप वी कॉल यू नो, बहुत सारा आपको सोसाइटी से, आसपास की अपॉर्चुनिटी से आपको एक सेटबैक मिलता है बिगनिंग में, राइट, व्हेन यू स्टार्ट, व्हेन यू टेक ओवर. सो डेफिनेटली एज यू हैव कोटेड, आपकी फैमिली केम एज अ सपोर्ट सिस्टम. So how your parents, they supported you? Ma'am, actually parents का थोड़ा सा मेरे modeling field में थोड़ा सा कम interest था. They wanted me to study. You know, I did complete my study, but they were little less inclined towards my modeling career. They always wanted कि ठीक है तू पढ़ाई कर ले, अच्छा कर ले, then they get married, settle कर अपनी life को. And then somehow, fortunately, I'm lucky that मेरे ससुराल वाले, माय हस्बैंड एक्चुअली बिकम अ बैकबोन फॉर मी इन दिस फील्ड. ओके ओके, राइट राइट. सो लाइक बीइंग अ वर्किंग लेडी, यू नो, इफ यू आर गोइंग अप फॉर योर वर्क, राइट, यू कैन नॉट निगलेक्ट योर हाउस. ठीक है, दैट्स ट्रू. की पूरी जॉइंट फैमिली आई बिलीव, राइट, योर इन-लॉज, योर हस्बैंड, देन यू हैव अ यंग सन जस्ट 1 ईयर ओल्ड. हाउ यू बैलेंस, व्हाट्स योर स्ट्रेटजी ऑफ बैलेंसिंग? मैम, ये मैं क्या बोलूं, मतलब इस पे मेरी एक्चुअली, आई एम अ स्पिरिचुअल पर्सन, तो मेरे पे गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी की हमेशा से कृपा रही है कि जो ये मेडिटेशन है, जो उनके टेक्निक्स हैं, इन्होंने मेरी बहुत हेल्प करी है टू बैलेंस एवरीथिंग. मतलब ऐसा होता है कि आप जब वर्क से लौटते हो तो बच्चा बहुत चिड़चिड़ा भी करता है, कभी आपको फ्रस्ट्रेट भी करता है, एंड यू बिकम रियली फ्रस्ट्रेटेड एट टाइम्स. मदरहुड इज वेरी टफ, राइट, बट दैट meditation helped me to settle my brain. So what I think is this meditation technique is very powerful for me. Like it actually suited me. Okay. So if some experience you can share, right? कि मतलब आप किस time पे आप meditation के लिए जाते हो, या आपका जो inclination is towards spirituality, आप daily basis पे कब करते हो, कैसे करते हो? Ma'am, actually, honestly, daily basis पे बहुत कम हो पाता है because I'm a working, but it's not the meditation, it's the knowledge also जो मुझे मिली है field में, spiritual path में. तो इस knowledge को जब मैं apply करती हूँ खुद पे, you know, accept the situation as it is, ये एक बहुत important knowledge है जो मैंने अपने पकड़ रखी है कि जैसी situation है उसको वैसी ही accept करके रहना है. And one more thing is, I don't live in the past and I don't think about future. I believe now is now. तो मैं प्रेजेंट में ही रहती हूँ, जो सिचुएशन है उसको फेस करना है. ट्रू ट्रू, एग्जैक्टली. इवन यू नो व्हेन यू मूव टुवर्ड्स योर वर्क, मैं भूल जाती हूँ कि मेरा घर भी है. इवन इफ आई टेल यू, आई इवन फॉरगेट एट टाइम्स दैट आई नीड टू पिक माय डॉटर आल्सो. एग्जैक्टली, थोड़ा आगे आधे रास्ते तक निकल जाऊंगी, फिर मुझे याद आता है उसको भी तो लेना है. सो दिस इज व्हाट इवन आई एम डूइंग एट टाइम्स. सो व्हेन वी टॉक अबाउट फैमिली गैदरिंग्स, व्हेन वी टॉक अबाउट पार्टीज, वी टॉक अबाउट मूविंग आउट इन पब्लिक एरियाज, अगर कभी आपको लगता है कि कोई विमेन को चेकआउट करने की कोशिश कर रहा है, सोशल टैबूज जो होते हैं हमारे, नॉर्म्स प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग बिहेवियर को चेकआउट कर रहा है, या कभी होता है ना कि आपने कोई स्टेटमेंट सुन लिया, आप चलते चलते आपने सुन लिया कि यार यू आर अ गर्ल, यू नो, आप लड़की हो तो कम ऑन, यू कैन नॉट क्राई लाइक दिस, यू कैन नॉट बी सो लाउड, ठीक है, या फिर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए बींग अ गर्ल, आप रिटेलिएट करते हो, आंसर बैक करते हो? आई डोंट. I used to retaliate. मैं पहले बहुत revert करती थी इन situations पे. You know, एक होता था कि debatable mode पे आ जाती थी मैं. कि क्यों? मतलब मैम, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मेरी फैमिली में ये चीज नहीं है. I also came from a very conservative family. ठीक है, उन्होंने मुझे काफी पढ़ाया लिखाया, सब कुछ किया, बट एक माइंडसेट है कि लड़कियों का काम एक, you know, एक सर्टन बाउंड्री तक सेट हो चुका है कि गेट मैरिड, हैव किड्स, सेटल इन अ फैमिली, वर्क, वट एवर यू वॉन्ट टू डू आफ्टर मैरिज. तो इस चीज में मैम, मैं पहले बहुत रिटेलिएट करती थी, बहुत डिबेटेबल मोड पे अभी आ जाती थी, लोगों के साथ नहीं, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ ही. बट नाउ आई हैव स्टॉप्ड डूइंग इट, बिकॉज यू नो, मुझे ऐसा लगता है मेरा काम उनको दिखाएगा कि वॉट वुमन कैन डू, इंस्टेड ऑफ
एक्टिंग विद वर्ड्स, आई वॉन्ट टू डू विद माई एक्शंस, आई वॉन्ट टू प्रूव देम विद माई एक्शंस. ओके राइट. सी कुछ चीजें शायद हम एज के साथ सीखते हैं, एम आई राइट? क्योंकि ये शायद सबकी लाइफ में होता है, ये वाला मोड जो होता है ना कि रिटेलिएट करना, डिबेट करना कि नहीं दिस इज समथिंग रॉन्ग. तो मे बी विद एज वी हैव लर्नड दिस ऑल. सो द फर्स्ट बैरियर विच कम्स फॉर वुमेन एम्पावरमेंट, द फर्स्ट थिंग दैट ड्रैग्स यू बैक, वो होता है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन. हमने अपनी सोसाइटी में बना लिया है सेक्सुअल डिविजन ऑफ लेबर. इफ़ आई हैव अ सन, मैं उसको बोलूंगी आपको ये वाला काम करना है. इफ़ आई हैव अ डॉटर, उसको बोलूंगी ये वाला काम उसको करना है. मैंने ऐसे काम डिवाइड कर दिया. आपको क्या लगता है कि इसका रूट कॉज क्या है, ऐसा क्यों है हमारी सोसाइटी में? आई थिंक मैम इसका रूट कॉज इट्स द ह्यूमन, मतलब नेचर नेवर डिस्क्रिमिनेटेड. ऊपर से तो ये डिस्क्रिमिनेशन कभी आया नहीं ना, एक्सेप्ट बायोलॉजिकल डिफरेंस की गर्ल्स हैज टू रिप्रोड्यूस द बेबी, राइट? ये एक डिफरेंस हमेशा रहेगा, बायोलॉजिकल डिफरेंस. बट फिजिकल डिफरेंस, मेंटल डिफरेंस, आई डोंट थिंक सो इट एग्जिस्ट. क्योंकि आज हम अपनी फील्ड में देखेंगे, इवन इन आर्मीज, इफ यू टॉक अबाउट स्पोर्ट्स, इफ यू टॉक अबाउट आर्मीज, देयर आर सर्टन लेडीज जो हमारा नाम रोशन कर रही है. तो मुझे लगता है कि ये सब कुछ मैनमेड डिफरेंस हुआ है, इट इज नॉट डन बाय नेचर, और हमारे ईश्वर ने तो ये डिफरेंस नहीं करके भेजा है. बिल्कुल नहीं बनाया है. देखिए वही मैं बोल रही हूँ ना, जैसे कि मैनमेड डिफरेंसेस जैसे आपने बोले, एंड दिस इज समथिंग यू नो वी आर ब्रॉट अप विद. ये शायद मैंने बचपन से अपने घर में देखी ये चीजें. हमारी हिस्ट्री आप ले लो, आप हमारा मैथोलॉजिकल कैरेक्टर्स ले लो, मैथोलॉजिकल स्टोरीज ले लो, सब में यही दिखाया जाता है. यू नो नोबडी टॉक्स अबाउट यशोधरा के साथ में क्या हुआ जब गौतम बुद्ध निकल गए एक रात अपना घर, अपना छोटा सा बेटा छोड़ के ही वेंट अवे. यू नो हम गौतम बुद्धा के बारे में सब पढ़ रहे हैं, क्या करा क्या करा उन्होंने, क्या नहीं करा, बट नोबडी टॉक्स अबाउट यशोधरा. सेम वे वी रिमेंबर लक्ष्मण, द यंगर ब्रदर ऑफ लॉर्ड रामा, हम उनको याद करते. नोबडी टॉक्स अबाउट उर्मिला नो कि भैया एज अ वाइफ उसने क्या करा. तो शायद हम ये जो सारी जो चीज़ें जो हमको दिखाई जाती है, हमको सुनाई जाती है, या शायद हमको पढ़ाई जाती है, दे आर इन टू आर ब्लड नाउ. और ये पता नहीं कैसे हटेगा, आई डोंट नो, बट हटना चाहिए, हटना चाहिए एक्चुअली. और एक्चुअली मैम जो उर्मिला ने किया था, लक्ष्मण जी की वाइफ ने, या यशोधरा जी ने किया था, मुझे ऐसा लगता है कि वो भी तो एक तपस्या ही है. मतलब फीमेल्स ही तो कर सकती हैं वैसा टॉलरेंस पावर. वो एक हम ऑलरेडी एम्पावर्ड हैं, हमें एम्पावरमेंट की जरूरत ही नहीं है. एग्जैक्टली एग्जैक्टली राइट. एम्पावरमेंट इसलिए क्योंकि आपको ड्रैग किया जा रहा है. अगर सपोज मैं एक और चीज यहाँ पर बोलूंगी, लाइक आई टोल्ड यू नो दैट वी आर ब्रॉट इन दैट वे. हमको कभी कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, हमको कभी चॉइस लेनी पड़ती है, ठीक है? तो आप क्या करोगे सपोज यू नो आपको कॉम्प्रोमाइज करना है या आपको चॉइस करना है, आप क्या ज्यादातर करते हो? चॉइसेस. यू गो फॉर चॉइसेस, राइट? तो लाइक अगर हम कॉम्प्रोमाइज की भी बात करते हैं, तो हम कॉम्प्रोमाइज भी तो अपनी चॉइस से करते हैं. अपनी चॉइस से करते हैं, एग्जैक्टली. बिकॉज दीज वैल्यूज वी इनहेरिट, ये हमारे जीन्स में, हमारे डीएनए में आई है. मे बी माई मदर गॉट इट फ्रॉम माई ग्रैंड मदर, एंड देन दिस इज समथिंग विच इज पास्ड ऑन टू मी ऑल्सो, राइट? दैट्स ट्रू. हाँ, तो थोड़ा सा ये वाली चीज एक रहती है, एक बहुत बड़ा एक फैक्टर है. अब अगर हम स्टीरियोटाइप की बात करते हैं, सोशल टैबूज की बात करते हैं, लाइक आई विल जस्ट कोट वन इंसिडेंट हियर. फ्यू डेज बैक इट हैपेंड, वन ऑफ माई कलीग वॉज टेलिंग मी कि वो ठीक है, वो ड्राइव करके जा रही थी, कहीं अचानक से गाड़ी रुक गई उनकी, स्टार्ट नहीं हो रही थी, ट्रैफिक जाम लग गया बोथ द साइड्स, यू नो. देन वन ऑफ अ पर्सन ही केम आउट, सो व्हाट स्टेटमेंट ही गेव वाज, पता था कि लेडी ड्राइवर होगी. ओ गॉट इट, या यू गॉट माय पॉइंट. तो ये ऐसे कुछ स्टीरियोटाइप जो है ये हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं, और मैम मुझे लगता है करते ही रहेंगे. ये चीज जा ही नहीं सकती है लोगों के दिमाग से कि यू नो देयर आर सर्टेन पीपल जो देख नहीं सकते कि फीमेल्स उनसे आगे बढ़ जाए. That is the point. Yes. So like when we talk about all these things, you know, एक जो सबसे बड़ी चीज होती है, सबसे बड़ी चीज होती है एक family, parents. आज की अगर हम Indian society की बात करते हैं, you know, मुझे लगता है कि अगर हम अपने daughters को educate भी कर रहे हैं, so that is she gets a good house. Right. है ना? आपका क्या कहना है इस बारे में? What do you feel? कि क्या है हमारा Indian society parent का outlook? मैम आपकी एकदम बात सही है, क्योंकि मतलब मुझे एक इंसिडेंट याद आ रहा है. आई वाज 12 और 13 इयर्स ओल्ड एंड माय डैड वाज लाइक, पड़ेगी नहीं तो अच्छा दूल्हा नहीं मिलेगा या अच्छा लड़का नहीं मिलेगा. एंड दैट मेरे माइंड में ना इतना सेट हो गई थी वो बात कि हाँ यार पढ़ना है, तभी मुझे
बहुत अच्छा घर मिलेगा, या हो सकता है मेरे को कोई इसलिए नहीं शादी करे कि मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ या मैं बेसिक एजुकेशन भी नहीं हूँ। तो ये लाइन मेरे इतने दिमाग में सेट हो गई थी मैम, आई वॉज जस्ट 12 or 13 ईयर्स ओल्ड, शायद मैं 6th या 7th में होगी उस टाइम। हाँ ट्रू, राइट राइट। और एक और चीज अगर मैं यहाँ पे बोलूँ, पेरेंट्स का पता क्या रहता है, पता नहीं व्हाट इज इट, बट यस, मतलब कि ठीक है, इफ यू वांट योर चाइल्ड, योर डॉटर टू गेट मैरिड, यू नो, तो आप उसके सपनों को पूरा करने से वो चाहते कि इट्स बेटर कि हम इसकी शादी के लिए पैसा सेव करें। ये होता होगा, आपने भी ऑब्जर्व करा होगा आसपास, पीपल दे डू इट, नो, कि आप बचपन से उसको यही सिखाते हैं कि यस यू हैव टू गेट मैरिड, यू नीड टू गिव बर्थ टू बेबीज एंड देन यू लिव योर लाइफ आफ्टर दैट, राइट। सैक्रिफाइसेस की अगर मैं बात करूँ, आपको क्या लगता है वुमेन सैक्रिफाइस क्या है ये? मैम आई थिंक हमारी इंडियन सोसाइटी में, नॉट इवन इन इंडिया, मतलब मैंने लंदन में भी अपनी पढ़ाई करी है, तो जो मैंने देखा है कि वुमेन का सैक्रिफाइस टुवर्ड्स फैमिली ज्यादा रहता है कंपैरेटिवली टू मेल। यू नो व्हेन दे गेट प्रेग्नेंट, आफ्टर द प्रेगनेंसी थोड़े टाइम के लिए करियर को स्टॉप करना ही पड़ता है। ये आपने भी किया है, ये मैंने भी किया है, एवरीबॉडी इज फेसिंग दिस इशू नाउअडेज, और ये ओल्ड टाइम्स पे भी होता था। तो आई फील कि वुमेन का सैक्रिफाइसिंग पार्ट ज्यादा है, बट विद सपोर्टिव हस्बैंड, विद सपोर्टिव फैमिली, ये हम इक्वली डिवाइड कर सकते हैं। राइट राइट, बिल्कुल, ये बिल्कुल सही बोली आपने आगे बात। सैक्रिफाइसेस डेफिनेटली इट हैज टू बी मेड बाय वुमेन, बिकॉज़ शायद हम में पेशेंस टॉलरेंस शायद ज्यादा होता है, मोर इन ऑर्गेनाइज्ड वे। यस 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 यस, एंड यू नो लाइक देयर इज ऑलवेज दैट करेज कि हां वी कैन स्टेप, अगर हम दो कदम पीछे भी जा रहे हैं कोई बात नहीं, वी कैन अगेन कम अप, यू नो, ये स्पिरिट रहती है। इफ आई टॉक अबाउट योर सेल्फ लव, हाउ मच लव एंड रिस्पेक्ट डू यू गिव टू योर सेल्फ? आई फील आई कैन नॉट लव समबडी इफ आई डोंट लव माई सेल्फ। तो इफ आई लव माई सन, इफ आई लव माई हस्बैंड, इफ आई लव माई फैमिली, आई हैव टू लव माई सेल्फ फर्स्ट। तो अगर मैं उनकी तरफ 100% डिवोटेड हूँ, तो मैं 200% अपनी तरफ डिवोटेड हूँ। एक्सेलेंट, एक्सीलेंट। अगर मैं आपकी बात करूँ फेमिनिज्म के बारे में, देखिए कभी कभी क्या होता है ना कि चीज़ें स्टार्ट होती हैं विद अ वेरी गुड लॉजिक, यू नो, बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम लोग उसका डिसएडवांटेज उठाने लगते हैं, जैसे कि फेमिनिज्म, राइट? फेमिनिज्म के चलते बहुत सारी चीज़ें होती है। आई नॉट से कि द गर्ल्स वेमेन दे आर ऑलवेज राइट, यू नो, ऐसा नहीं है, ठीक है, वो भी कई बार दूसरों को विक्टिम्स बनाती हैं, मे बी फॉल्स एलिगेशन के थ्रू, फ्रॉड के थ्रू, वट एवर इट इज, ठीक है। फिर वही है कि बेसहारा टाइप आप एक इमेज प्रोड्यूस करना सोसाइटी में, ये भी बहुत चल रहा है। इफ आई टेल यू, सो इफ आई टॉक अबाउट फेमिनिज्म, इफ आई टॉक अबाउट सेल्फ लव, यू नो, हम क्या होते हैं, हम एक स्टेज के बाद में हम क्या समझने लगते हैं कि वी बिकम अ नार्सिस्ट। हमको लगता है कि यार मैं ही सही हूँ, बस मैं ही ठीक हूँ पूरी दुनिया में, राइट? दैट्स ट्रू। आपकी गलती आप फिर भी एक्सेप्ट नहीं करते हो, आप जिद पे अड़ जाते हो। सो डू यू फाइंड सच पीपल अराउंड यू? ऐसे होते हैं कि कुछ लोग, इफ आई टॉक अबाउट द फीमेल्स जनरली, कि बहुत ही ज्यादा नार्सिस्ट हो जाती है, किसी का नहीं सुनना, ऐसे कभी ऑब्जर्व कर रहे हैं आपने? बिल्कुल मैम, बहुत ऑब्जर्व किया है। और मेरे लिए जो फेमिनिज्म की डेफिनेशन है वो ये है कि किसी का भी अपर हैंड नहीं होता है, एवरीबडी शुड बी, यू नो, एट द इक्वल लेवल। जैसे मेल को ट्रीट हो रहा है वैसे ही फीमेल को ट्रीटमेंट मिले। वट एवर अपॉर्चुनिटीज आर ओपन फॉर मेल, द सेम अपॉर्चुनिटीज शुड बी ओपन फॉर फीमेल ऑल्सो इन द सेम वे। तो देर आर सो मेनी वुमेन जो विक्टिम कार्ड प्ले करती है, वुमेन कार्ड प्ले करती है कि दैट आई एम अ वुमेन, मेरे साथ तो ऐसा मत करो, मैं तो वुमन हूँ, वुमन छोड़, मतलब औरत समझ के मुझे छोड़ दो। क्यों? तुम ही तो, तुम अपने आप को डाउनग्रेड कर रहे हो ना, तुम भी तो खुद को डिग्रेड कर रहे हो औरत बोल के। एग्जैक्टली, वी आर ह्यूमंस और ह्यूमंस शुड बी इक्वल। तो औरत समझ के तो छोड़ दो, गलत है, दैट इज रॉन्ग। और एक चीज मैम जो मैंने देखी है, जैसे मेट्रोज में भी होता है एक औरतों का अलग सेक्शन बनता है या वो बनता है, फाइन, दैट आई टोटली अग्री, वो होना चाहिए, बिकॉज फीमेल्स खुद को सेफ नहीं फील कर पाती है, प्रेग्नेंट वुमेन है, ये है, बट देन देर आर सर्टन, यू नो, एरियाज जहाँ पे हम बोलते हैं कि वुमेन की लाइन एक अलग है, मेल की लाइन एक अलग है। आई डोंट अग्री विद इट, वी आर ह्यूमंस एंड वी शुड बी ट्रीटेड इक्वल। एग्जैक्टली, राइट राइट। सी एजुकेशन हियर, वी टॉक, यू नो, awareness or education, that is the key here, if you want to bring that awareness, right. So what do you think, what education can do? Education can do wonders, education can change things. Agar aap proper educated ho to you know
द वे ऑफ ट्रीटिंग पीपल. और एजुकेशन में मैम मैं ये नहीं कह रही कि इंक्लूड साइंस मैथ्स, देयर शुड बी वन सब्जेक्ट व्हिच शुड बी इंक्लूडेड, दैट इज जेंडर इक्वालिटी. एटलीस्ट देयर आर सो मेनी एजुकेटेड पीपल अराउंड अस जो अभी भी अपनी वाइफ को सब्ड्यू करके रखते हैं, थोड़ा कंट्रोल में रखते हैं, राइट? दे डोंट वांट कि उनकी वाइफ बाहर जाके काम करे या उनकी वाइफ करियर को आगे बढ़ाए. दे जस्ट वांट कि ठीक एक सिंपल जो उसके ड्रीम्स हैं उसको चॉइसेस नहीं मिलती. एक्चुअली आई एम नॉट सेइंग कि होममेकर होना एक गलत बात है. होममेकर्स आर द सीईओ, लाइक दे डू एवरीथिंग स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रैच टू जी, राइट? बट इट शुड बी देयर चॉइस. सो आई फील दैट एजुकेशन में जेंडर इक्वालिटी जैसी चीज होनी चाहिए. एक ऐसा सब्जेक्ट आना चाहिए जिसमें लोगों को पढ़ाया जाए कि फीमेल्स हैव अ राइट टू चूज व्हाट दे वांट टू डू. राइट राइट, चॉइसेस हमेशा होनी चाहिए. और डे वन से पता है आप ये सिखाओ, डे वन से आपको ही सिखाना पड़ेगा. एंड इट स्टार्ट्स फ्रॉम अ फैमिली. एग्जैक्टली, फ्रॉम अ फैमिली, राइट? सो हाउ डू यू एम्पावर द पीपल अराउंड यू, स्पेशली व्हेन आई टॉक अबाउट द वुमेन. एंड यू माइट बी इन कॉन्टैक्ट विद सो मेनी पीपल अराउंड. आप बहुत सारे फैशन शोज वगैरह में जाते हैं, आप शूट्स में जाते हैं, ब्यूटी पेजेंट्स लाइक यू पीपल आर ऑर्गेनाइजिंग. तो आप कैसे एम्पावर करते हो लोगों का आसपास? आई फील एम्पावरमेंट स्टार्ट्स फ्रॉम वुमन, फ्रॉम अ वुमन इटसेल्फ, यू नो हरसेल्फ. अपन बोलते हैं औरत ही औरत की दुश्मन है, क्योंकि एक औरत ही औरत को डिग्रेड करती है. मैम मतलब आप ये सोचिए कि एक औरत आगे बढ़ रही है तो सबसे पहले एक मेल पॉइंट नहीं करेगा, फीमेल पॉइंट करेगा. यार उनकी बहू तो फैशन शोज में जाती है, यार उनकी बहू तो बाहर जॉब करती है, लेट नाइट आती है, लेट नाइट आती है, मूवीज करती है, क्या क्या होता होगा मॉडलिंग फील्ड में, या यू नो जॉब में जाती है, घर छोड़ के जाती है. तो आई थिंक एम्पावरमेंट एक वुमन को ही करना चाहिए, हरसेल्फ. उसके उसमें खुद में ही इतना वो होना चाहिए कि हम दूसरी वुमन को डिग्रेड नहीं करें. फर्स्ट स्टेप इज दिस मतलब योर मदर इन लॉ शुड सपोर्ट यू. एग्जैक्टली वही है शुरुआत. देखिए मैम बिल्कुल वहीं से ही होती है, वहीं से ही होती है. जैसे आपने कहा ना, इवन आई गो बाय दिस थ्योरी, आई बिलीव यू नो मतलब द बेस्ट थिंग अबाउट द बॉयज, ऑल्दो वी आर टॉकिंग अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट, बट बेस्ट थिंग्स tell about the boys is that कि वो पता ज़्यादा चिक चिक कर कर नहीं करते. हाँ हाँ, right? मतलब हम बहुत ज़्यादा करते हैं, हम बहुत ज़्यादा बहुत क्रिप करते हैं, है ना? कभी खुशी नहीं होती किसी सिचुएशन में, but they don't. That's right? True. और एक back bitching, gossip and back bitching, ये सिर्फ वुमन की ही होती है मैम. ये मुझे मतलब मैं खुद ये बात मानती हूँ कि एक वुमन से ज्यादा एक मेल आपका अच्छा फ्रेंड हो सकता है. They can help you a lot. Yes. Better than a woman. Yes. Right. So like when we talk about the gender pay gap, होता है, बिल्कुल है. आप किसी भी field में चले जाओ, you talk about sports, you talk about the silver screen, कहीं भी जाओ आप, किसी भी field में चले जाओ आप, entrepreneurship में चले जाओ आप, education की line में आप आ जाओ, एक gender pay gap होता है. बिल्कुल होता है. Right. You might have experienced. तो अगर आप कुछ share करना चाहो उसके बारे में. Ma'am, actually, I don't want to share about it, but I have seen it, I have experienced it, right, itself. Ki, theek hai, ye ek ma'am hai, she doesn't need job. Inka family business, you know, strong hai, to inko job ki zarurat nahi hai. To, you know, us level se wo aapka pay decide karte hain. Wo aapki ability, capability ke hisab se aapka pay decide nahi hota hai. They decide ki family background kaisa hai. Does she need to do job? क्या इसको जॉब करने की जरूरत है, उसके हिसाब से वो पे डिसाइड करता है. हाँ, सो दिस इज व्हाट कम्स टू अ वुमन. वुमन, एग्जैक्टली. इट विल नॉट गो टू अ मैन, दिस कम, इट विल कम टू अस ओनली, राइट? एंड देन देयर आर सो मेनी यू नो लाइंस यू लिसन एट योर जॉब, एंड यू डोंट नीड टू डू जॉब. आप लोग तो सेकेंडरी हो, प्राइमरी तो आपके हस्बैंड हैं. सो दीज आर ऑल द कमेंट्स व्हिच आई लिसन अराउंड मी, एंड देन आई वाज लाइक ठीक है यार, अब इस चीज का हम कुछ नहीं कर सकते. कितना भी मैं डिबेट कर लूं, दैट इज नॉट गोइंग आउट फ्रॉम देयर माइंड. अब मैं रिटेलिएट नहीं करती, नहीं कर सकती अब. हाँ, एग्जैक्टली, राइट. सो लाइक व्हेन आई टॉक अबाउट द बैरियर्स, जो अभी आपने शुरू में भी बोला, देयर आर मेनी बैरियर्स टू अ वुमेन्स प्रोफेशनल लाइफ. यू नो, एक तो थोड़े से फ्लेक्सिबल आवर्स डेफिनेटली चाहिए, बिकॉज यू हैव टू लुक आफ्टर योर हाउस. देन रिमोट वर्किंग होता है, एंड द बेस्ट वन कम्स व्हेन इट इज योर मैटरनिटी लीव. इफ आई जस्ट गिव माय ओन एग्जांपल, it was like, you know, I was about to be permanent. I completed my probation period and I was about to be permanent. It was like in the pipeline, pata tha ki hona hai, but then I conceived.
राइट. देन आई कंसीव्ड एंड एवरीबडी न्यू अबाउट इट. तो मेरा जो परमानेंट लेटर था उसको रोक दिया गया. ऑल माई फेलोज दे गॉट इट, यू नो. सो अ बिग क्वेश्चन केम टू माई माइंड कि यार ये क्या है, मतलब वट नॉनसेंस इज दिस. ठीक है, डेफिनेटली द थिंग विच आई वॉन्टेड वॉज मोर इम्पॉर्टेंट फॉर मी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, दैट वॉज माई चाइल्ड. वो मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट था, मेरी जॉब उस समय इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी. राइट. ठीक है, तो मैं समझ सकती थी कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, वो दो ना दो मुझे चलेगा. right. लेकिन वो भी मुझे क्यों ना दो, क्यों चल सकता है वो. मतलब ठीक है, मैंने कॉम्प्रोमाइज करा, चॉइस लिया, मैंने कॉम्प्रोमाइज करा एंड देन आई वाज हैप्पी, क्योंकि इतनी देर तक प्रेशर डिप्रेशन में जाने का मतलब नहीं बनता था. मतलब वो चीज मैंने रियलाइज करी अपने प्रोफेशनल लाइफ में कि यार ठीक है, सबको आपने कर दिया, आपने मुझे नहीं करा, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस रीजन. सो आई कंसिडर इट टू अ बिग नॉनसेंस. आपका जब मेटर्निटी वाला पीरियड जब आया, आपने कभी कुछ मतलब ऐसा कुछ एक्सपीरियंस करा अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, समथिंग लाइक दैट? फॉर्चुनेटली मैम नहीं किया, मतलब थैंक गॉड मैंने ये चीज नहीं फेस करी. माय वर्किंग पीपल एंड माय मैनेजर, आई वर्क एट रिलायबल इंस्टीट्यूट कोटा व्हिच इज अ यू नो द पेरेंट कंपनी इज एलन ओनली. राइट राइट राइट. सो आई एम अ फैकल्टी देयर और फॉर्चुनेटली मेरे पास इतना सपोर्ट था. माई मैनेजर, माई अकेडमिक कोऑर्डिनेटर, ही सपोर्टेड मी विद माई वर्किंग आवर्स इवन आफ्टर जॉइनिंग, आफ्टर द मेटर्निटी लीव. ही गेव मी सो रिलैक्सिंग आवर्स कि हाँ मैम आप आराम से बेबी को संभालिए, हम आपको क्लासेस का लोड कम देंगे. सो आई टोटली विश कि ऐसे लोग होने चाहिए हमारी इंडस्ट्री में जो हमें रिलैक्सिंग दे और फीमेल्स को अपना करियर भी नहीं छोड़ना पड़े. यू नो दे शुड अंडरस्टैंड दैट दे हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ चाइल्ड टू. Exactly, exactly. Because that full stop, you know, it's actually a full stop. वो जो लगता है ना, वो वाकई में होता है. वो वाकई में full stop ही होता है. हाँ, वो comma comma कुछ नहीं होता है वो. It's a full stop that time. So like, if I talk about male chauvinism, male ego, yeah, that's fight करते हो? Do you fight? A lot with my brother, with my husband, with my father, everybody. Okay. तो किस तरह से आप कैसे हैंडल करते हो सिचुएशन, बिकॉज इट इज वेरी डिफिकल्ट, इट्स नॉट इजी. कैसे हैंडल कर पाते हो फिर आप? मैम अगेन द वर्ड इज सैक्रिफाइस हियर. मतलब जब मेल शॉविनिस्ट मेल ईगो की बात आती है, हम कितना भी आगे बढ़ लें, हम अपने पैरों पे खड़े हो जाएं, बट एक थोड़ा सा जो माइन्यूट डिफरेंस रहता है ना, वो रहता ही रहता है. वो इंडियंस में, इंडियंस फैमिली में होता ही है कि हमारा सन या वी हैव अ ब्रदर, तो इसको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी. डॉटर्स थोड़ी सी, मतलब ठीक है उनके लिए तो डॉटर्स भी प्यारी होती है, बट ठीक है वो बाद में थोड़ा सा एडजस्ट कर ही लेंगी लिटिल बिट, और सन को हम लोग कर लेंगे. बट आई हैव स्टॉप्ड फाइटिंग नाउ. ओके, आई हैव गिवन अप. ठीक है, मैं अपने काम से ही दिखाऊंगी कि व्हाट अ वुमन आई एम, व्हाट अ लेडी आई एम नाउ. राइट. इफ आई टॉक अबाउट द वर्ल्ड ऑफ ग्लैमर, ब्यूटी, फिटनेस एंड ऑल, यू आर वेरी फिट फर्स्ट ऑफ ऑल. You are a mother to a son who is just 1 year old, you know. तो पहले तो आप फिटनेस सीक्रेट बताओ मुझे. फिलहाल कोई फिटनेस सीक्रेट नहीं है. Really? Yes. I just, you know, काम करना, बस काम करना, एक्टिव रहना is my fitness secret. Okay, so 24/7 you are like active on my feet. अभी भी मैं देख रही हूँ, although it's a holiday, but you are busy right from the morning. Exactly. I've just come here like before the shoot. I did a shoot before like coming here. Right. So I'm on my feet morning से लेके evening तक. और रात को अगर बच्चा जगाता है तब भी feet पे हो. नहीं, वो तो यार I know, मतलब आप 1.5 साल तक आप भूल जाओ that you can have a peaceful night. Sleep. Exactly. You can't. So if I talk about Mrs. India Royal Beauty 2019 and then you are judging so many beauty contests around. So what are the qualities that you are looking for? क्या देखते हो आप कि यार ये उस कंटेस्टेंट में ये एक स्पार्क दिखना चाहिए मुझे? ओके, सो मैम इफ यू टॉक अबाउट ब्यूटी, ब्यूटी इज नॉट जस्ट एक्सटर्नल. जब हम पैजेंट्स की बात करते हैं तो ब्यूटी सिर्फ एक्सटर्नल नहीं होनी चाहिए, इट शुड बी योर इंटेलेक्ट ऑल्सो. यू नो मैं अपना एक एक्सपीरियंस बताती हूँ. तो द थिंग वॉज, मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि अगर आप मार्स पे हो और शटल आपकी एकदम क्रैश हो गई है, so what are you gonna do there? I did the answer. I gave lot of answers, but jo unko answer chahiye tha na, wo main de nahi payi, and that I lagged and I did not win. Right. So mujhe lagta hai ki it's not the beauty outside, it's the intellect you have, it's the way you treat people.
आप लोगों की बात कितनी हेल्प कर रहे हो, किससे कितना पोलाइटली, कितना रिस्पेक्टफुली आप लोगों से बात कर रहे हो, दैट्स कम्प्लीटली अ ब्यूटी, हाउ यू हैंडल योर सेल्फ कॉन्फिडेंटली. राइट, हम ये बोल सकते हैं लाइक यू हैव टू बी प्रेजेंटेबल. एग्जैक्टली, इन एवरी सिचुएशन, इन एवरी सिचुएशन, यू नो, इवन इफ यू आर कमिंग आउट ऑफ योर हाउस, यू आर जंपिंग आउट इन योर नाइट सूट, यू हैव टू बी प्रेजेंटेबल. यू नो, डजंट मैटर. हाँ, कि भैया ब्यूटी के, मतलब मेरे को भी नहीं लगता कि ऐसा कुछ पैरामीटर है, बट आपको प्रेजेंटेबल होना चाहिए हर सिचुएशन. एग्जैक्टली, ब्यूटी टोटली लाइज इन द आईज ऑफ द बीहोल्डर. सो इट डजंट मैटर कि आपको ब्लैक कलर पसंद है और मुझे नहीं पसंद है, बट द थिंग इज आपको बस कॉन्फिडेंस होना चाहिए. यू नो, इट शुड रेडिएट on your face that you are a confident person. So you are basically taking up many workshops on model grooming, right? Aap ye bhi karte hain. So what is Shervya's way of grooming? How you groom? Just be yourself. Just the way you are. Aapko kuch bhi fake karne ki zarurat nahi hai. Aap jaise ho wahi present karo. Okay. You don't have to fake yourself. Yes, आप groom करने का मतलब ये नहीं है कि you don't have to do makeup or all. वो आपका काम है, वो करना ही है. But from inside, just live the way you are. तो जब भी मैं grooming classes लेने भी जाती हूँ, ma'am, तो मेरा first चीज यही रहता है, you don't have to be fake in the pageant. आपको ये दिखाने की जरूरत ही नहीं है कि आप लोग, अगर आप लोगों की help नहीं करते हो, तो you don't have to show that you help people. Just be what you are. Right, right, exactly. And this is what the people they notice. Exactly. एकदम से वो समझ में आ भी जाता है कि like कौन fakeness कर रहा है. हाँ हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं आपको बताऊँ, आजकल का ऐसा जमाना आ गया है, even if you make a robot standing next to me, मैं शायद नहीं बता पाऊंगी कि यार वो इंसान है कि वो robot है. Isn't it? मतलब इतनी fake दुनिया है. लेकिन when you are doing something by your heart, ठीक है, आप दिल से कुछ करते हो और आपको बहुत खुशी मिलती है वो काम करने में, people they notice. वो दिल तक जाता है दूसरा. Exactly. तो जैसे हो आपको वैसे ही रहना पड़ेगा. राइट, सो इफ आई टॉक अबाउट योर मॉडलिंग प्रोफेशन एंड ऑल, लाइक जब आपने स्टेप इन करा इसमें, तो आपने बोला कि आपके पेरेंट्स को थोड़ा सा लगा कि यू शुड नॉट, यू नो, आप पढ़ाई लिखाई कर लो एंड यू बिकम एन इंजीनियर, डॉक्टर बन जाओ, कुछ कर लो टाइप. तो अगर हम आज की बात करते हैं, व्हेन वी लुक एट द सिल्वर स्क्रीन, यू नो, बहुत सारी बॉलीवुड की बात करें, किसी भी हम मूवीज के बारे में बात करें, तो एक वो चीज है कि देयर इज अ लॉट ऑफ स्किन शो. दैट्स ट्रू. राइट, ओके, कि अगर आपको उस लेवल पे पहुंचना है ना, कि अगर आपको यू वांट कि भैया मेरा जो काउंटर पार्टनर हो वो ये हो एक्स वाई जी हो, सो शायद आपको ये चीज करनी करनी है. व्हाट यू हैव टू से अबाउट इट? मैम, आई बिलीव कि इट्स द चॉइस. मतलब मेरी चॉइस कभी भी नहीं है टू शो द यू नो स्किन और ज्यादा ग्लैमर. ठीक है, मॉडलिंग इज माई पैशन, आई डू इट फॉर माई हैप्पीनेस, बट ऑन द सेम वे आई बिलीव माई फैमिली वोंट लाइक इट. एंड यू नो, आई एम नॉट बिकमिंग हिपोक्रिट कि मैं एक फीमेल एम्पावरमेंट की बात कर रही हूँ और मैं स्किन नहीं दिखा रही हूँ कि मेरा मन है. ये मेरी खुद की चॉइस है कि मुझे ऐसे काम नहीं करना है. एंड आई डोंट, इन द सेम मैनर आई डोंट इवन यू नो डिग्रेड द पीपल हु डू इट. इट इज देयर चॉइस, इट इज देयर वर्क. Right. Yes, it's again, you know, the you way, be the way you want. Exactly. है ना? Because मैंने भी जैसे भी आपकी जितने पोस्ट वगैरह देखे, I've often seen you in ethnical dresses. Ethnical, yeah. आप वही पहनते हो, either sarees पहन लिया या फिर आपने जो भी अपना suits वगैरह हो गया है, वही मैंने ज्यादातर आपका देखा है. But हाँ, again, like you said, choice आपकी है कि आप क्या करना चाहते हो. क्या करना चाहते हो? Right. So, talking about spirituality, right? You are into it. You are a theist. आप भगवान पे विश्वास बिल्कुल करते हो, है ना? क्वेश्चन से पहले ही आपने आंसर दे दिया मुझे, क्यों? क्वेश्चन आया क्यों? राइट, तो मैम, भगवान मेरे लिए, अगेन ये कंट्रोवर्शियल नहीं होना चाहिए कि भगवान मेरे लिए एक आइडल वर्शिप है. आई डोंट बिलीव इन यू नो आइडल वर्शिप. आई बिलीव कि ईश्वर या भगवान एक एनर्जी है जो हमेशा आपके साथ रहती है, एंड एवरीथिंग इज इनसाइड यू. भगवान भी आपके अंदर ही है और डेविल भी आपके अंदर ही है. When you get angry, जब आप किसी से जेलस होते हो, तो वो आपका थोड़ा सा डेविल साइड अप हो रहा है. और जब आप खुश रहते हो, सबकी हेल्प करते हो, सबकी खुशी में खुश रहते हो, आई थिंक दैट्स द गॉड यू हैव इन योरसेल्फ. राइट, इट्स ट्रू. सब चीजें आपके अंदर ही, सारी एट्रीब्यूट्स, हाँ, सब कुछ आपके अंदर है, बट आपको बैलेंस करना पड़ता है. बैलेंस करना पड़ता है. आपका डेविल कब सामने आता है?
बहुत बार जब इफ माय हस्बैंड विल वॉच दिस ही विल टेल मी हाउ बैड कि मेरा डेविल साइड कब काम आता है, जब वो टॉवल बेड पे डाल देते हैं या मेरे अकॉर्डिंग काम नहीं करते या एक घंटा भी मेरे लिए वेट नहीं कर सकते कहीं पे. कितनी बार होता है जब वो आधे घंटे वेट करते हैं, बोलते कब आएगी, तब मेरा एकदम डेविल आ जाता है, इतना भी वेट नहीं कर सकते हो तुम, फिर शादी क्यों करके लाए हो. अच्छा अच्छा. तो मोस्टली मेरे हस्बैंड के सामने ही मुझे लगता है मेरा डेविल वाला फेस सामने आता है. हाँ. नहीं वो सी वी आर वेरी स्मार्ट, हमको ये भी पता होता कि कौन झेल लेगा. एग्जैक्टली. एंड वी आर वेरी डिप्लोमेटिक आल्सो, यू नो आई इमोशनली ब्लैकमेल हिम, प्लीज श्वेतांग सुन लेना, आई डू इमोशनली ब्लैकमेल यू एट टाइम्स कि तुम ये भी नहीं कर सकते हो मेरे लिए, ये भी नहीं कर सकते हो, ठीक है मैं इसी में सैक्रिफाइस करके रह लूंगी. एंड ही इज लाइक चल ठीक है कर ले तू. नहीं वो होता है, दैट इज द रिलेशन, यू नो दैट इज द ब्यूटी ऑफ मैरिड, यू नो मैरिड, राइट. सो लाइक टीचिंग मेडिटेशन टू अराउंड 2000 स्टूडेंट्स, इट इज एन इम्प्रेसिव फीट. मतलब आप एक बहुत अच्छा काम कर रहे हो इफ आई टेल यू, क्योंकि आजकल ये तो खराब हो चुका है, खराब हो चुका है, सबका ही हो चुका है ना, और कोविड के बाद तो बहुत ज्यादा हो चुका है. तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आई अप्रिशिएट यू फॉर दिस एंड आई विश कि आप इसको कंटिन्यू करो. तो ये आपको मोटिवेशन कहाँ से मिला कि यार स्पिरिचुअलिटी में जाना, क्योंकि देखिए स्पिरिचुअलिटी में कोई भी ऐसे नहीं जाता है, लेट मी टेल यू, राइट. आप किसी को भी देख लो, कोई भी हो, एक्स वाई जी, कुछ ना कुछ ऐसा इंसिडेंट जरूर होता है लाइफ में. लाइक आई एम ऑल्सो हाईली स्पिरिचुअल, हाईली स्पिरिचुअल, राइट. ऐसा कुछ हुआ है लाइफ में, लाइक हाँ डेफिनेटली लाइफ में ऐसा कुछ ना कुछ एक इंसिडेंट आए, दो तीन की मैं गई इस तरफ. आप क्यों गए? मैम मेरा सबसे बड़ा जो मोटिवेशन है इस तरफ इंक्लाइन होने का, दैट इज माय डैड मिस्टर प्रमोद गौतम. मतलब एक्चुअली मैं उनका थोड़ा सा एटीट्यूड बता देती हूँ. ही वाज अ वेरी यू नो अग्रेसिव पर्सन बिफोर, जब वो स्पिरिचुअल पाथ में नहीं थे, बहुत अग्रेसिव थे, बहुत गुस्सा थे, बहुत टेम्परामेंट उनका बहुत ज्यादा हाई था. एंड टुडे इफ आई सी माय डैड, ही इज कम्प्लीटली चेंज्ड मैन, कम्प्लीटली. मैं उनसे कुछ भी बोल देती हूँ एंड ही टेक्स इट सुपर लाइटली. आई वाज लाइक मैं क्या उन्हीं से बात कर रही हूँ जो 10-15-20 साल पहले मेरे डैड थे, एंड टुडे इज कम्प्लीटली चेंज्ड. सो ही वॉज द फर्स्ट मोटिवेशन, और उनके कारण ही मैं इस पाथ में आई हूँ. उन्होंने मुझे वो उन्होंने ही एक्चुअली मुझे आर्ट ऑफ लिविंग की तरफ इंक्लाइन किया है, एंड हिज नॉलेज इज रियली गुड आई मस्ट से. तो उनके साथ जो मोटिवेशनल सेशंस होता है मेरा, द वे वी टॉक, द वे आई लर्न अबाउट गॉड, द वे आई लर्न अबाउट सुपर एनर्जीज, इंक्लूडिंग द साइंटिफिक टेक्निक्स ऑल्सो, वो साइंस को भी स्पिरिचुअल में इंक्लूड करते हैं. यू नो इट्स नॉट जस्ट द स्पिरिचुअल कि आप ऐसे करो, वो साइंस को भी इंक्लूड करते हैं कि बेटा फिजिक्स और साइंस और स्पिरिचुअलिटी कैसे मिक्सअप हो सकती है. एंड देन आई कम टू नो येस दैट इज द थिंग विच मोटिवेटेड मी टूवर्ड्स इट. राइट राइट. सो यू आर इन टू आर्ट ऑफ लिविंग ऑल्सो. सो आर्ट ऑफ लिविंग का एक बेसिक गाइडलाइन क्या है इसका, मतलब बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है इनका? इट्स द वर्ल्ड इज वन. Okay, the world is one. Exactly. And like, I can read out your brain, you can read my brain. Is it something like this? No. It's not this. Achha, to kya karte hain kya isme? Matlab ki aapko... Okay, ma'am. So, actually, thoda sa scientific basis pe main jana chahungi. Jaise agar aap maan lo gussa hote ho, to aapke jo breathing ka level hai, you know, ekdam graph upar chala jata hai. And jab aap mein anxiety hoti hai, to niche chala jata hai. And when you are happy, it becomes stable. तो उसका फर्स्ट बेसिक फंडा ही यही है कि आपकी ब्रीदिंग टेक्निक को कंट्रोल करना, क्योंकि सांस एक ऐसी चीज है जिसके बिना हम आई थिंक सेकंड्स भी नहीं जी सकते. आप पानी के बिना रह लोगे, आप फूड के बिना रह लोगे, बट यू कैन नॉट लिव विदाउट ब्रेथ. तो उसका फर्स्ट बेसिक फंडा यही है कि आपको अपनी सांस कंट्रोल करनी है, अपना ब्रीदिंग पैटर्न कंट्रोल करना है. हर सिचुएशन में ब्रीदिंग शुड बी स्टेबल. तो इसके लिए एक टेक्निक होती है मैम, सुदर्शन क्रिया करके, which is taught by Art of Living only. So it's a very powerful technique. Okay, so you work on that. Yes, we but do. But as you said, not every day. But right? I do that. But you do. But you are doing it. Yes. Right. So that's great now. So like rejection, right? बहुत बड़ा एक word होता है rejection. कभी face करा आपने? Many a times, especially in the modeling field. How you cope up?
ठीक है, और आगे अपॉर्चुनिटीज देखूंगी, कोई बात नहीं, होता रहता है. दिस इज हाउ यू गो अबाउट. बिल्कुल. और ऐसा लगता है तो मैं नॉलेज बुक्स पढ़ लेती हूँ. अच्छा, यू गो इनटू रीडिंग. हाँ, लाइफ इज सेलिब्रेशन, सेलिब्रेटेड इन एनी मैनर, इन एवरी मैनर. सो इट्स ऑल अबाउट कि यार सब कुछ आपके हाथ में ही है. हाँ, इजंट इट राइट? आपका खुश होना, आपका दुख होना, सारी चाबी आपके हाथ में है. इट्स अप टू यू हाउ यू यूज इट. सो लाइक यू आर अ मदर टू अ सन, तो आपने क्या सोचा है कि आप उसको कैसे सिखाओगे जेंडर इक्वालिटी? मेरा तो बेसिक यही है मैम, उसको जेंडर इक्वालिटी मेरे को पता है कैसे सिखानी है. जैसे मेरा हस्बैंड मुझे ट्रीट करेगा. यू नो, बच्चे ऑब्जर्व करके ज्यादा सीखते हैं कंपैरेटिवली. जब वो रीड करते हैं तो अभी जो माय सन, हिज नेम इज श्रीवत्स, तो श्रीवत्स की जो अभी एज है ना मैम, वो ऑब्जर्व करने की एज है टिल 5 years. तो I feel कि how his father will treat his mother, he will look up to that. तो वो observe करके ज़्यादा सीखेगा comparatively कि मैं उसको बिठा के सिखाऊँ बेटा लड़कियों की respect करो. नहीं, जैसे वो अपने आसपास के environment को देखेगा कि पापा मम्मी की respect कर रहे हैं, and he'll automatically learn that. Right, exactly, very true. So like what we can say, bottom line यही है कि देखिए education और awareness बहुत important है, हाँ. Women empowerment के लिए. And it starts from a family, right? अगर sacrifice करने के लिए बोला जाए, ठीक है, a girl will do it, always she'll do it happily, but हमको at the same time we need to teach it to the boys also. Exactly. कि आपको भी sacrifice करना आना चाहिए. And like you said, कि observe करके, you'll observe, you'll experience and you'll learn. कोई class लगाने की जरूरत नहीं है उसके लिए कि चलो सीखो gender equality. सीखो. It comes from within and the way you observe. Right. Exactly. So like we have come almost towards the end of the session, you can say. We'll have a short round. It's a rapid fire. All right. हमेशा रहता है. तो मैं कुछ questions आपके सामने रखूंगी and then you have to just spontaneously answer it. Spontaneously, right? Then a reason also, है ना? आप reason भी जरूर देना कि आपने वही क्यों choose करा. Shall I start? Okay. The first one, giving presents or receiving presents? Giving presents. Why? I love making people happy. Okay. Do you believe in love at first sight? No. I believe knowing the people better, getting connected to them mentally, emotionally. लेकिन कई सारे लोग होते हैं जो जिनको लगता है कि नहीं ये होता है, तो उनके लिए आप क्या बोलोगे? मैम, I totally feel कि वो infatuation हो सकता है. मतलब एक बार उनको खुद को ध्यान, खुद को सेल्फ ऑब्जर्व करना चाहिए, सेल्फ एनालिसिस करना चाहिए कि वो इन्फैटुएशन में तो नहीं है. राइट. लेट्स मूव टू द फैशन इंडस्ट्री नाउ. पोल्का डॉट्स और स्ट्राइप्स? सिंस आई लव विंटेज, पोल्का डॉट्स. ओके. व्हाट इज विंड? ब्यूटी. इट्स ब्यूटी. मूविंग ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन, रणवीर सिंह और रोहित शर्मा? रोहित शर्मा, एनी डे रोहित शर्मा. मतलब डेट पे अगर जाना हो तो रोहित शर्मा के साथ? एनी डे, ही वाज माय क्रश. Really? Yes. जब से वो कैप्टन बना है तब से क्रश है. हाँ, और अभी अभी रिसेंटली जब अपना वर्ल्ड कप हुआ, yes, it was under his leadership only that India has won. So you have pretty good choices, I'll say. मतलब अच्छा सेंस है आपका. We Thank you. Presentable. So indeed you are. Thank you, ma'am. So ma'am, like I just want कि आप एक बहुत strong सा मैसेज दें. I want a strong message from a strong woman for a strong audience. मेरा एक मैसेज है उन वुमन के लिए कि हर एक औरत में, हर एक लेडी में टैलेंट है. बस सिर्फ जरूरत है हमें उन बैरियर्स को ब्रेक करके, अपने विंग्स लगाकर, यू जस्ट हैव टू फ्लाई हार्ड. राइट? सो एवरी लेडी हैज अ टैलेंट. आप उस टैलेंट को बाहर निकालिए, एक बार बाहर आके तो देखिए, यू विल जस्ट फील कि ये वर्ल्ड बहुत ब्यूटीफुल है. सो या, आई वांट टू थैंक सुप्रिया मैम. मैं क्या बोलूं इनके बारे में, मतलब इन्होंने जो अमेजिंग प्लेटफॉर्म दिया है कोटा जैसे स्मॉल टाउन में. यू नो, एक कोटा एक स्मॉल टाउन है जहाँ पे बहुत सारा टैलेंट है लेकिन वो निकल के आ नहीं रहा है. सो यू नो, वुमन लाइक अस, वी नीड, कोटा नीड कि ऐसे प्लेटफॉर्म वो लेकर आए. और बहुत जितने भी टैलेंटेड लोग हैं हर इंडस्ट्री से, वेदर यू से फैशन, वेदर यू से बिजनेस, एजुकेशन, एटसेट्रा, व्हाटएवर इंडस्ट्री इज देयर, व्हाटएवर फील्ड इज देयर, ये एक प्लेटफॉर्म है उन सारे टैलेंट को सामने लाने का, उन हिडन टैलेंट्स को हमारे सामने लेकर आने का. सो शी इज डूइंग एन अमेजिंग वर्क
एंड मैं जेन्युइनली कहना चाह रही हूँ कि मैम यू आर अमेजिंग, आई रियली लाइक दिस प्लेटफॉर्म, थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच, दैट वॉज काइंड इनफ फ्रॉम योर साइड दैट यू केम एंड यू शेयर योर विजन विद अस. इनक्रेडिबल, मुझे बहुत मजा आया आपके साथ बात करने में, बहुत सारे थॉट्स आपके, हाईली इंस्पायर्ड, एंड स्पिरिचुअलिटी मुझे बहुत अच्छी लगी आपकी. थैंक यू मैम, थैंक यू मैम, थैंक यू वंस अगेन, थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम, इट्स अ प्लेजर बीइंग हियर. यस, सो इट वाज इनक्रेडिबल टू बी विद यू. मतलब एक वुमन कितने सारे रोल प्ले कर सकती है, दैट यू आर एन एग्जांपल, राइट? सेम गोज टू यू. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. थैंक यू. वुमन एम्पावरमेंट, नारी सशक्तिकरण, इस बारे में जब भी बात करते हैं, सो इट्स नॉट ऑलवेज द गवर्नमेंट, कि जब गवर्नमेंट हमको बोलेगी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तभी हम ये काम करेंगे, और वी कैन नॉट ऑलवेज लुक अप टू द सोसाइटी. द फर्स्ट द सीड्स ऑफ दिस एम्पावरमेंट स्टार्ट्स फ्रॉम आवर फैमिली. सो अ स्वीट सिंपल मैसेज फॉर एवरी व्यूअर हु इज वॉचिंग मी इज दैट प्लीज डू समथिंग ग्रेट इन योर लाइफ एंड डू वट एवर टचेज योर हार्ट. विद दिस आई साइन ऑफ. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. And please do fill the comment box.